बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सर्दियों में हमें खांसी का बहुत प्रॉब्लम हो जाता है। बाज़ औक़ात तो हमारी खांसी रुकने का नाम ही नहीं ले रही होती। आपके लिए मैं एक बहुत ही यूज़फुल टिप लेकर आई हूँ। आपने दालचीनी के दाने लेने हैं और उन्हें इतना चबाना है कि बिल्कुल वो वाटरी फॉर्म में आ जाए। आपने उसको गले से नीचे उतार लेना है और इंशाल्लाह इस टिप से आपकी खांसी एक ही दिन में दूर हो जाएगी। और अगर आप बच्चों को दें और उन्हें ये कड़वा लगे तो आप उसके साथ उन्हें थोड़ी सी चीनी दे सकते हैं। ओके, अल्लाह हाफ़िज़।